साउंड ऑफ आई, साउंड ऑफ आई। आई हमें किस चीज़ की साउंड देती है? ई की। आई हमें कैसी साउंड देती है? ई की। लुक एट द सीन बिलो एंड रीड द वर्ड्स अलाउड। ह ई ट हिट, हिट। ट ई न टिन, प ई न पिन। फ ई ग फिग, ल ई ड लिड। प ई ट पिट, ब ई न बिन। Read more words to learn. Big, b e g big. M e g mig. D e g dig. F e g fig. V e g wig. B e n bin. F e n fin. S e न सिन, प ई न पिन। र ई न रिन। ब ई ट बिट। फ ई ट फिट। ह ई ट हिट। प ई ट पिट। क ई ट किट। बी ई ड बिड। ह ई ड हिड। क ई ड किड। ल ई ड लिड। म ई ड मिड। ल ई प लिप। ड ई प डिप। ट ई प टिप। ज ई प जिप। स ई प सिप। ओके डियर, आई हमें किस चीज़ की साउंड देती है? ई की। लेट अस रीड। ड ई प डिप। ज ई प जिप। प ई न पिन। ल ई प लिप। क ई किंग। ब ई न बिन।